अस्सलाम वालेकुम। ये है हायर की वॉशिंग मशीन HWM 901789, फुली ऑटोमेटिक है। तो इसको आज चलाने का तरीका मैं बताऊंगा। पहले तो आपने इसका सॉकेट लगा के पावर ऑन करनी है, फिर जिस उसमें भी आपने करना है उसमें प्रोसेस में जाके हर चीज़ का अपनी मर्ज़ी से टाइम सेट कर देना है। तो वॉश टाइम जैसे यहाँ 16 हुआ, मेरे कपड़े इतने गंदे नहीं हैं तो मैं इसमें इसको कर दूंगा 12 मिनट्स। ठीक है, रिंस होता है खंगालना, तो रिंस में मुझे ज़रूरत नहीं है खंगालने की ऐसी को ख़ास, तो मैं 0 कर दूंगा। स्पिन पे 6 मिनट पे आ रहा है, मैं इसको कर दूंगा 5 पे करके मैं इसको प्ले कर दूंगा। वहाँ से पानी खोल के, ठीक है, ये यहाँ पानी पड़ा है, पानी खोल के और बस में देखिएगा आप अभी खुद ही पानी आना शुरू हो जाएगा। ये देखें पानी आना शुरू हो गया। ऊपर सर्फ डाल देख सकते हैं आप कि इसमें डिटर्जेंट में मैंने सर्फ डाल दिया, ठीक है। बाकी सॉफ्टनर और वो आपकी अपनी मर्ज़ी है, ठीक है। अब कपड़े मेरे इसके अंदर हैं और इसको बस मैं बंद करके, जब मैंने टाइम सेट कर लिया, अब मैं इसको यहाँ से पॉज का और प्ले का बटन दबा के पॉज का प्ले कर दूँगा, ठीक है। ये करके तो अब ये ख़ुद सब कुछ होगा, ठीक है। आपको कुछ करने की ज़रूरत नहीं है, बस आपने बैठ के इसके जो सायरन बजेगा उसका वेट करना है, ठीक है। थैंक यू।